इंडिया के 5 ऐसे यूट्यूबर जिन्होंने अभी फिलहाल में न्यू कार खरीदी है, जिसमें से कुछ गेमर हैं, कुछ ब्लॉगर हैं। जो नंबर 1 पे है टेक्निकल इंडिया, जिन्होंने अभी तक महिंद्रा थार लिया, जो कि जिसकी प्राइस अराउंड 17 लाख रुपए है। 3 पे है टू साइड गेमर, जिन्होंने अभी न्यू कार खरीदी है, वो कि हुंडई की क्रेटा, जिसकी कीमत भी 20 लाख के आसपास ही है। और जो नंबर 3 पे है वो है सौरभ जोशी, जिन्होंने अभी टोयोटा लेजेंडर खरीदी है, जिसकी कीमत अराउंड 42 लाख रुपए है। 2 पे है वो है एसएसएन आर्मी, जिन्होंने अभी तक BMW 7X7 खरीदी है, जिसकी कीमत यार आप लोग यहाँ पर आप देख सकते हो। और जो नंबर 1 पे है रोहित जंजोली की, जिन्होंने अभी मर्सिडीज C22 TDP खरीदी है, जिसकी कीमत अराउंड यहाँ पर आप देख सकते हैं। और आपको वीडियो अच्छे तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब मोर वीडियो देखने के लिए।